بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. امام احمد بن محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے تعلق سے کل ہم نے کچھ بنیادی باتیں بتائیں. ان کا علم, ان کا تقوی اور ان کی احتیاط, کہ علم بھی تھا تقوی بھی تھا اور باطل کے ساتھ مقابلہ, یہ سب چیزیں سب کو حاصل نہیں ہوتی. اللہ کی مہربانی جس کے ساتھ ہوتی ہے اس کو یہ سب کچھ حاصل ہو جاتا ہے. امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بدعتیوں کے بڑے سخت مخالف تھے. بدعتیں ہر زمانے میں الگ الگ ہوا کرتی ہیں. بدعت رسم و رواج کی ہوتی ہے, بدعت عقیدے کی ہوتی ہے, بدعت باتوں کی ہوتی ہے, مختلف بدعتیں ہوتی ہیں. ہم جو زیادہ تر بدعتیں دیکھتے ہیں صحابہ اکرام کے زمانے کے بعد, وہ عقیدے کی گمراہی, عقیدے کی بدعت. جیسے ہم نے دیکھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں شیعہ پیدا ہو, شیعہ حضرت علی کو اللہ سمجھتے تھے, بہت بڑی گمراہی عقیدے کی. اتنی بڑی گمراہی کہ آدمی کفر میں پہنچ جاتا ہے. اس کا ہم نے دیکھا خوارج ایک فرقہ تھا, حضرت علی کو بھی, حضرت علی کا ساتھ دینے والے کو بھی, حضرت معاویہ کو بھی, حضرت عمر بن عاص کو بھی اور ان کا ساتھ دینے والوں کو بھی کافر کہتے تھے. یہ بھی ایک بہت بڑی بدعت, عقیدے کی بہت بڑی گمراہی. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں معتزلہ ہیں, جہمیہ ہیں, مختلف فرقے, ان سب کی گمراہی کیا؟ عقیدہ کی گمراہی, اور یہی بہت بڑی بدعت. تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بدعتیوں کے بہت سخت مخالف تھے. میں نے کل بتایا تھا کہ امام مالک اور امام احمد یہ دونوں بدعتیوں سے مناظرہ کرنا, مباحثہ کرنا, ان کے ساتھ جھگڑنے کو ناجائز سمجھتے تھے. کہا کہ کوئی آدمی جہالت اور گمراہی کی وجہ سے بھٹک جاتا ہے راستہ, تو اس کو سمجھانا آسان ہے, لیکن جو آدمی کہ اپنے آپ کو عالم سمجھ کے کسی چیز کی تاویل کرتا ہے, صحابہ اکرام کے طریقے کو نہیں اپناتا ہے, منہج سلف کو نہیں اپناتا ہے, تو کہا اس سے کوئی بحث نہیں, وہ تو گمراہ. ایسا ہوگا کہ آپ اگر اس سے بحث کرنا چاہیں گے, مناظرہ مباحثہ کرنا چاہیں گے, تو ہو سکتا ہے کہ آپ اس کے خیالات اپنا لیں, وہ آپ کے خیالات اپنانے گا نہیں, وہ تو گمراہ ہو گیا. اس لیے یہ لوگ بہت سخت تھے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے ہوئے تھے ایک دن اپنے گھر میں, خلیفہ متوکل کے کچھ نمائندے آئے. اس زمانے میں یہ جو جہم بن صفوان تھا اس کے تعلق سے بہت سارے لوگ اس کو مانتے تھے, جیسے معتزلہ بہت سارے لوگ وہ سب تھے, یہ بدعتی لوگ تھے. انہوں نے آ کر پوچھا, خلیفہ آپ سے معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ سلطنت کے کاموں میں بدعتیوں سے مدد لی جا سکتی ہے کیا؟ یہود و نصارہ سے مدد لی جا سکتی ہے کیا؟ امام احمد بن حنبل نے کہا بدعتوں سے نہیں, یہود و نصارہ سے کہا ان سے مدد لی جا سکتی ہے, شرط یہ کہ ان کو مسلمانوں کے اوپر پوسٹ میں نہ رکھا جائے, مسلمانوں کے ماتحت رکھا جائے, بدعتی نیچے بھی نہیں. کہا ایک عجیب فتویٰ ہے آپ کا کہ بدعتیوں سے کوئی مدد نہیں حاصل کرنا سلطنت کے کاموں میں, یہود و نصارہ سے مدد حاصل کر سکتے. کہا ہاں, کیا وجہ ہے؟
कहा इसलिए कि बिदअती सबके अकीदे को बिगाड़ेगा, यहूद नसारा से मुसलमान कभी गुमराह नहीं होंगे, इसलिए बिदअतियों से किसी भी किस्म का तआवुन लेना सल्तनत के कामों में जायज नहीं है। ऐसा कह के उन्होंने खलीफे को जवाब दिया। तो बहरहाल इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह बिदअत के बड़े सख्त मुखालिफ थे अल्हम्दुलिल्लाह, इसीलिए इनका नाम ये इमाम अहली सुन्ना वल जमा, अल्लाह बहुत बड़ा टाइटल, ये इतना बड़ा टाइटल किसी को नहीं मिला, हालांकि सब अहले सुन्ना वल जमात थे लेकिन इमाम अहली सुन्ना वल जमा इन्हीं को मिला इमाम अहली सुन्ना। इन्होंने जो किताब लिखी उसूलुस्सुन्ना सुन्ना मुख्तसर रिसाला, जिसको हम पंफलेट कर सकते हैं, हम्बली मज़हब के बहुत बड़े आलिम काजी अबू याला, अबू याला हम्बली मज़हब के बहुत बड़े आलिम, यानी यूँ समझ लिए जैसे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के ख़ास शागिर्द होते हैं इमाम अबू यूसुफ, इमाम मोहम्मद बिन हसन, इमाम जुफर वगैरह, वैसा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के फ़िक्ह के मुतख़स्सिस आलिम काजी अबू याला, वो कहते हैं अगर कोई आदमी इस छोटे से रिसाले के लिए चीन का सफ़र कर चाइना का सफ़र करे तो भी वो सफ़र मामूली है, लेकिन ख़जाना मिला उसको। उस ज़माने में सबसे दूर मुल्क को चाइना समझा जाता था, इसीलिए लोगों ने हदीस भी बना ली उतलुबुल इल्मा वलौ कान बिस्सिन, अगर चाइना में भी इल्म है तो जाके सीखो। हालांकि हदीस सही नहीं है लेकिन सबसे दूर का इलाका उस ज़माने में समझा जाता था चाइना, उसको भी मुसलमानों ने फतह किया। तो काजी अबू याला मौसिली, जो बगदाद में मौसिल शहर है वहाँ के रहने वाले थे, उन्होंने कहा कि अगर कोई आदमी ये जो रिसाला है उसूलुस्सुन्ना इसको हासिल करने के लिए चाइना का भी सफ़र करे तो उसका सफ़र मामूली है, उसको कीमती ख़जाना मिला। तो बहरहाल इस किताब की बड़ो क़द्र क़ीमत है, ये किताब लोग याद कर लेते हैं, हिफ्ज़ कर लेते हैं, ख़ासकर हम्बली मज़हब के लोग। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने ये किताब अपने शागिर्दों को सुनाए, उनके लड़के अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने ये लोगों को सुनाया, अपने बेटे को सुनाए अब्दुल्ला को, और उन्होंने लोगों को सुनाया। इस किताब के शुरू में इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं उसूल सुन्नति इंदना अतमस्सुकु बिमा कान अलैहि अस्हाबु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल इक्तिदाउ बिहिम। सुन्नत की बुनियाद हमारे पास मजबूती से पकड़ना उस चीज़ को जिस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कायम थे और उन्हीं के नक्शे कदम पर चलना है, पहली बात उन्होंने बताई। सुन्नत की असल और बुनियाद हमारे पास क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो भी बातें हमको सहाबे इकराम से पहुंची हैं उनको लेना और उन पर अमल करना और उसी तरीक़े पर अमल करना जैसे सहाबा ने अमल किया, पहली बात उन्होंने बताई। अब एक एक चीज़ को देखें, उसूल असल की जमा है, असल कहते हैं बुनियाद को, जड़ को, जिस पर दूसरी चीज़ रखी जाती है। जैसे घर बनाना हो तो बुनियाद रखते हैं पहले, फिर उसका दीवार उठाते हैं, ये जो बुनियाद रखते हैं इसको बोलते हैं असल, असलुल जिदार, दीवार की बुनियाद, फाउंडेशन, असल का मतलब ये है। असल दूसरे मानों में भी आता है, असल का मतलब ये भी है कि एक शरीयत का कायदा, जैसे आप कह सकते हैं भाई असल तो शरीयत की असल यह है कि मुर्दार हराम है, लेकिन जो आदमी मजबूर है
वो मुर्दा खा सकता है जान बचाने के लिए। तो ये कायदे कुल्लिया, एक रोल आपने बयान किया शरीयत का, उसको भी असल कहते हैं। असल असुन्ना का मतलब है अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल, आपकी बात, आपका काम, और आपके मुतल्लिक जो कुछ हदीस में आया है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी चीज़ को देखकर उसको छोड़ दिया है, ये नहीं कहा कि मत करो, उसको भी सुन्ना कहते हैं, यानी इसको हदीस कहते हैं। हदीस और सुन्ना एक माने में होता है, उसको आम तौर पर उर्दू में ऐसा बोलते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल या फ़ेल या तकरीर। तकरीर वो नहीं जो स्पीच है, लेक्चर है ना, उसको भी उर्दू में तकरीर बोलते हैं। तकरीर करना था क्या, क्या अच्छी हुई तकरीर उनकी, वो न मतलब नहीं। यहाँ तकरीर का मतलब यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को काम करते हुए देखा, खामोश रह गए, या पूछे वो जवाब दिए तो खामोश हो गए। अल्लाह के रसूल फरमाए भी नहीं, किए भी नहीं, दूसरे आदमी के काम को सर्टिफिकेट दिए जैसा हुआ। जैसे एक साहबी फजर के नमाज के बाद सुन्नत पढ़े, नमाज पढ़े, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जब ख़त्म किए तो पहुँचे, आज सुबह अरबान, क्या जी सुबह की नमाज 4 रकात पढ़ते क्या, हमारे साथ 2 रकात पढ़े फिर ये 2 रकात। कहा कि अल्लाह के रसूल, मैं जब आया तो जमात खड़ी हो गई थी, मैं सुन्नत नहीं पढ़ा फजर की, वो मैंने अब पढ़ी। तो अल्लाह के रसूल खामोश हो गए। तो ये काम किए लोग, वो देखकर खामोश रहे अल्लाह के रसूल, या ये कि पूछे क्यों किए जी फलां वजह से क्या, खामोश हो गए, यानी अपने आपने सर्टिफिकेट दे दिए उसको। इसको तकरीर बोलते हैं मुहद्दिसीन। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल भी सुन्नत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ैल भी सुन्नत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किसी काम को देखकर खामोश हो जाना, ये भी सुन्नत। और इसी तरह सुन्नत है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से जो भी बात हमको पहुँची उसको भी सुन्नत कहते हैं। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल जब बहुत बड़े हो जाते थे तो कंधे पर गिरते थे यहाँ तक, और जब आप कटिंग करते तो आधे कान तक। ये अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न बोले, न हमको कुछ करने के लिए कहा, न कुछ हुआ, लेकिन सहाबा ने बताया अल्लाह के रसूल के बाल ऐसे होते थे। अल्लाह के रसूल ने कहा भी नहीं, किया भी नहीं इसको। क्या इस माने में कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कटिंग की तो उसको देखकर किसी ने बताया। अब उससे ज़्यादा मिसाल ऐसा समझ लीजिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल सफ़ेद हुए या नहीं हुए, किसी सहाबी ने कहा कि मैं गिना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 17 बाल सफ़ेद हुए थे, ये अल्लाह के रसूल का कौल भी नहीं, फ़ैल भी नहीं, तकरीर भी नहीं। एक सहाबी ने आपके मुतल्लिक कहा, किसी सहाबी ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी चौड़ी थी, ये भी हदीस है, इसको भी हदीस कहेंगे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ फरमाए, और ज़्यादातर अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ही है, बातें ही हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ किया, जैसे कपड़ा पहना, जूता पहना, कुछ भी किया, ऐसा अब आपका काम है, ये सब भी सुन्नत है। और इसी तरह तकरीर का मुतल्लिक भी बता दिया हमने, और उसी तरह वस्फ बोलते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक कोई भी बात, उसको बोलते हैं वस्फ, आपकी सिफत बयान करना, आपके मुतल्लिक किसी चीज़ को बयान करना, ऐसे थे वैसे थे, इसको सब सुन्नत कहते हैं। तो सुन्नत शरीयत के माने भी होती है, शरीयत की बुनियादी बातें ऐसे भी हो सकता है। सुन्नत अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल, फ़ेल, तकरीर या वस्फ। और सुन्नत का मतलब शरीयत भी है,
कि सब असल सुन्नत शरीयत की बुनियाद, शरीयत की असल बात, शरीयत की जड़ क्या है? अत्तमस्सुक बिमा कान अली असहाबु रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साहब इकराम का जो अकीदा था, जो अमल था, जो तरीक़ा था, उसको अपनाना गोया सुन्नत की बुनियाद है, शरीयत की बुनियाद है, शरीयत की असल है। अब साहब इकराम को इन्होंने कहा कि साहब इकराम के तरीक़े को अपनाना। अब देखें साहब, कुरान में भी अल्लाह ताला साहब इकराम के तरीक़े को का जिक्र किया है क्या? हाँ साहब, कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने फरमाया, कहा अल्लाह ताला ने, वमन युशाकिक الرسول من بعد ما تبين له الهدى واتبع غير سبيل المؤمنين نولي ما تولى ونصلي جهنم وساءت مصيرا। और जो भी आदमी रसूल से झगड़े हिदायत आ जाने के बाद और मोमिनों के रास्ते को छोड़ के दूसरा रास्ता तरीका इख्तियार करें, उसको हम उसी के रास्ते पर छोड़ देते हैं और आखिर में जहन्नम में दाखिल करते हैं। तो मोमिनों के रास्ते को छोड़कर दूसरा रास्ता इख्तियार करना, कौन मोमिन? साहब इकराम। तो मालूम है कि कुरान खुद कहता है साहब इकराम का तरीक़ा, साहब इकराम का तर्ज अमल, साहब इकराम का मनहज भी ये तुम्हारे लिए अथॉरिटी है। वो कैसा थे, कैसा समझते थे, ये खुद भी दीन को पहुंचाने वाले सबसे पहले ग्रुप वही हैं। तो कुरान ने खुद सर्टिफिकेट दे दी साहब इकराम को। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़ैन आमनो बिमिथली मा आमन तुम भी फ़कद इहतदौ। यहूदियों के ताल्लुक से कहा, ये यहूदी और नसारा, तुम लोग जैसा ईमान लाए हो वैसा ईमान लाएंगे, यानी अल्लाह का बेटा नहीं ठहराएंगे, अल्लाह की बीवी नहीं ठहराएंगे, मसीह अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा नहीं कहेंगे, ऐसा ईमान लाएंगे तो उनका मोतबर ईमान। तो मालूम हुआ कि साहब इकराम के ईमान की भी कुरान ने तारीफ की है, तो वैसा ईमान। और देखें हम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद के अंदर ये भी कहा और वो भी कहा, फिर कहा सूरह तौबा के अंदर, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه। और जो भी आदमी महाजरीन का अगला ग्रुप, उनके पीछे आने वाले अनसार और उसके बाद आने वाले लोग, जो भी उनके तरीक़े को अपनाएगा, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला जन्नत नसीब फरमाएगा। तो मुहाजरीन की, अनसार की और अनसार के रास्ते पर चलने वालों की कुरान मदीन सर्टिफिकेट दिए। तो मालूम यह हो कि साहब सहाबा का तरीक़ अमल भी हमारे लिए हुज्जत है। उसी तरह हम देखते हैं हज़रत इरबाज इब्न सारिया रज़ी अल्लाह तआला की हदीस के अंदर कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज़ पढ़ा कर सहाबा को वसीयत की, नसीहत की, बहुत मौसर नसीहत थी, लंबी हदीस है। तो साहबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल, इख्तिलाफ़ के ज़माने में हम क्या करें? एक अकीदा वो एक अकीदा, ये एक बात वो बात, इख्तिलाफ़ हो जाए दिन में। कहा कि अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाई राशिदीन अल महदीजीन, मेरे तरीक़े को अपनाओ और खुलफाए राशिदीन के तरीक़े को अपनाओ। तो साहबा में भी पर्टिकुलर खुलफाए राशिदीन के तरीक़े को कुरान मजीद भी और हदीस भी सर्टिफिकेट देते हैं कि उनका तरीक़ा ठीक। तो इसलिए इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, सुन्नत की बुनियाद, सुन्नत की असल, सुन्नत की जड़ क्या है? सहाबे किराम के तरीक़े को अपनाना, जो कुछ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अत्तमस्सुक बिमा कान अली असहाब रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल इख्तिदाउ बिहिम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहब इकराम जिस तरीक़े पर थे, उस तरीक़े को अपनाना, ये गोया सुन्नत की असल है और बुनियाद है। जितने लोग साहब इकराम के तरीक़े को छोड़े, वो सब लोग गुमराह हुए। शिया को देखते हम, एक भी साहबी उनके साथ नहीं है। कितना बड़ा ग्रुप बसरे कूफे के अंदर भरे हुए थे शिया, एक सहाबी भी उनके अकीदे के आपको नहीं मिलेंगे। खवारिज को देखें, इतना ग्रुप उनका,
और लड़ाइयों में तो मुसलमानों को बहुत मारे, 40 रहकर 400 को मारते थे खवारिज, इतने जबरदस्त हिम्मत और बहादुरी वाले। एक साहबी उनके साथ नहीं है, साहब एक तरीके को जो भी छोड़ेगा साहब इकराम को गुमराह हो जाएगा। शरीयत को समझने वाले फर्स्ट ग्रुप वही है, इसलिए उनका फहम उनकी समझ हमारे लिए दलील। अब साहब इकराम की समझ और साहब इकराम का फहम दो तरीके का होता है, एक तो पूरे साहबा एक तरीके की एक ही समझते हैं, सब एक ही समझते हैं। अब इसके खिलाफ कोई करेगा तो गुमराही। साहबा में कुछ लोग ऐसे रहते हैं, एक की राय कुछ रहती है, दूसरे की कुछ राय रहती है, इस एक राय को लेना जरूरी नहीं। साहब इकराम का जो तरीका है, साहब इकराम का जो अमल है, वो दो तरह का है। एक मसले पर सब मुत्तफिक हैं, वो लेना ही पड़ेगा, उसको मानना ही पड़ेगा। लेकिन कुछ मसले ऐसे होते हैं कि साहब इकराम में आपस में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है। हाँ भाई, ये भी 10 साहबा बोले, वो भी 12 साहबा बोले, इसको लेना जरूरी नहीं है। इख्तलाफ जहां पैदा हो जाए, जैसे हम यूं कहें, खिलाफत अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खिलाफत क़यामत तक जरूरी है, इस पर सबका इत्तेफाक है। उसी तरह इस पर भी इत्तेफाक है कि पहले खलीफे अबू बकर, दूसरे खलीफे उमर, तीसरे खलीफे उस्मान, चौथे खलीफे हजरत अली इब्ने अबी तालिब, इस पर भी इत्तेफाक है तरतीब। लेकिन सहाबे इकराम में से हम देखते हैं कुछ ग्रुप ऐसे हैं, कहते हैं हजरत अली हजरत उस्मान से अफजल। बाद सहाबे इकराम कहते हैं नहीं, उनकी फजीलत भी इसी तरतीब से है, सबसे अफजल साहबा में अबू बकर, उसके बाद हजरत उमर, उसके बाद हजरत उस्मान, उसके बाद हजरत अली, उसके बाद बाकी 6 साहबा जिनको अल्लाह के रसूल ने जन्नत की खुशखबरी दी, पूरे 10 को दिए ना, ये 4 को निकाले तो बाकी 6, फिर उसके बाद मुहाजरीन अव्वलीन, फिर उसके बाद अंसार जो बद्र में शरीक हुए, ऐसे तरतीब आते। अब इसमें इख्तलाफ है, इस इख्तलाफ को किसी एक को लेना जरूरी नहीं। आपको भाई हजरत अली को जो बोलते उन्हीं की बात ठीक है, जो दूसरे बोलते गलत है, ऐसे नहीं है। वो एक ओपिनियन है, एक ओपिनियन है। खलीफा तो इसी मानते, चारों तरतीब के साथ खलीफा यही बरहक, यही ठीक, सबका इत्तेफाक है इसमें किसी का इख्तलाफ नहीं है। सिर्फ शिया इख्तलाफ करते हैं, उनका कोई इतबार नहीं। लेकिन इस इत्तेफाक के बाद इख्तलाफ सहाबा में कौन सा है, हजरत अली अफजल हैं कि हजरत उस्मान अफजल हैं? सहाबा में इख्तलाफ था, बाद साहब इकराम हजरत अली को हजरत उस्मान से अफजल मानते थे, दूसरे साहब इकराम हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अफजल मानते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बेटियाँ, ये के बाद दीगरे आपके निकाह में थी। उसी तरह हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, साहब इकराम के ज़माने में, ना हमारे ज़माने में, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर के ज़माने में, हम लोग साहबा के फजीलत के मुतल्लिक बात करते, कहते कि साहब हजरत अबू बकर साहबा में सबसे अफजल, फिर उसके बाद हजरत उमर, फिर उसके बाद हजरत उस्मान, उसके बाद खामोश हो जाते, हजरत अली का जिक्र भी नहीं करते थे। तो ऐसा इन छोटी बातों में जो इख्तिलाफ है, उनको लेना हमारे लिए ज़रूरी नहीं। सब सहाबा जिसको मान लिए उसको लेना ज़रूरी है। उसकी मिसाल मैंने दी खलीफत, खिलाफत और खलीफे की तरतीब, ये सब मानते आले सुन्ना वल जमा जिनको कहते हैं कि ये खिलाफत भी बरहक और ये जो खुलफाए किराम आए चारों वो भी बरहक तरतीब के साथ। तो ये सहाबा इकराम जिस पर इत्तेफाक कर ले उसको लेना जरूरी है।
अब एक नमाज की मिसाल ले लें, रुकू में जाएं तो दोनों हाथ घुटने पर रखना चाहिए, और यही आखिरी हदीस है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद कहते नहीं, रुकू करे तो दोनों हाथ ऐसे रखना घुटने के बीच में, इसको बोलते तत्वीक, ऐसा नहीं रखना घुटने के ऊपर, ऐसा रखना। अब ये थोड़ी इसमें इख्तिलाफ हो तो भाई हाँ साहबा का तरीका है, अमल करना हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद के कौल पर जरूरी, ऐसे थोड़ी कोई बोलेगा। उसी तरह अब्दुल्ला बिन मसूद का तरीका ये था कि एक इमाम दो मुख्तदी हैं, तो एक मुख्तदी बाएं दाने एक तरफ, एक मुख्तदी बाएं खड़ा, तीनों एक ही सफ में। हालांकि हम देखते हैं कि एक अगर है तो इमाम के दानी तरफ सीधी तरफ खड़ेंगे, दो ही तो पीछे खड़ेंगे। ऐसा कुछ मसलों में साहबे किराम के दरमियान इख्तिलाफ था, वो यहाँ मकसूद नहीं है। जिस मसले में पूरे साहबा का इत्तिफाक है उस मसले को मजबूती के साथ थाम लेना और उस पर अमल करना, उनके तरीक़े को अपनाना हमारे लिए ज़रूरी है, जब ही चलकर हमको हिदायत मिलेगी। इसलिए कि ये लोग वो थे, वही जब नाजिल हुई, कुरान नाजिल हुआ, वो लोग वहाँ मौजूद थे, अल्लाह के रसूल से डायरेक्ट उन्होंने बातों को सीखा। तो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, असलु सुन्नत इंदना अतमस्सुकु बिमा काना अलैहि अस्हाबु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल इक्तिदाउ बिहिम। दीन की, शरीयत की, सुन्नत की असल और बुनियाद ये है कि सहाबे किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन जिस तरीक़े पर थे उनके तरीक़े को अपनाना, और उन्होंने जो कुछ इत्तिफाक किया है उस इत्तिफाक पर हमको भी ईमान लाना और उस पर कायम रहना, ये पहली बुनियादी बात है। दूसरी बात फरमाते हैं, वतरकुल बिदाई व कुल्लु बिदअतिन फैया वलालतुन। दूसरी बुनियादी बात यह, बिदअत छोड़ देना, और हर बिदअत गुमराही है। बिदअत किसको कहते हैं? सुन्नत तो हमने समझ लिया कि अल्लाह के प्यारे रसूल का तरीक़ा, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल फ़ैल, आपकी तकरीर, आपका वस्फ, ये तो हमने सुन्नत मालूम कर लिया। सुन्नत की ज़िद है बिदअत। बिदअत अल्लाह ताला ने क़ुरान मजीद में अपने आप को फरमाया, बदीउ समावाती वल अर्ज़, बग़ैर किसी मिसाल के, बग़ैर किसी नज़ीर के अल्लाह ने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया। एक चीज़ को देखकर वैसे ही कापी करे तो उसे बिदअत नहीं बोलते, आई नई चीज़ दुनिया में वैसी चीज़ को बिदअत बोलते, इसको हम उर्दू में बोलते हैं ईजाद, ईजाद को बिदअत। ईजाद का मतलब नहीं थी कोई चीज़, उसको एक आदमी ने बनाया। तो अल्लाह ताला भी ऐसे आसमान और ज़मीन को पैदा किया। तो बिदअत का यहाँ क्या मतलब है? बिदअत का मतलब है इबादत में उस तरीक़े को अपनाना जिसको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं अपनाया। इबादत के पूरे तरीक़े अल्लाह के रसूल ने फर्म बता दिए, रोज़े का हो, हज का हो, सदक़ा खैरात का हो, नमाज का, पूरे बता दिए। तो अब यहाँ क्या बोलेंगे हम? ऐसे तरीक़े से इबादत करना जिस तरीक़े पर अल्लाह के रसूल ने इबादत नहीं की, इसको बिदअत बोलेंगे। ऐसे तरीक़े पर इबादत करना जिस तरीक़े पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत नहीं की, यानी ऐसी चीज़ को इबादत समझना जिसको अल्लाह के रसूल ने इबादत नहीं समझा। अब यह बिदअत बहुत सारी चीज़ों में होती है, किसी चीज़ में कमी करना, ज़्यादती करना भी बिदअत है। जोर की नमाज़ 5 रकात पढ़ें तो भी बिदअत है, 3 रकात पढ़ें तो भी बिदअत है। जोर की नमाज़ तो है लेकिन उसमें आपने कमी बेशी कर दी तो ये भी बिदअत है। जो चीज़ है उसके अंदर फ़र्क करना भी बिदअत है। और दूसरी बिदअत है कि है ही नहीं वो चीज़, उसको आपने ईजाद की, ये भी बिदअत। जैसे समझ लें हम मिलाद,
ग्यारहवीं, ये सब बिदअत है, सवाब का काम समझ के किया जाता है, और ये तरीका ना सहाबे इकराम ने किया ना अल्लाह के रसूल ने किया। उसी तरह दावा, इस्लाम की तरफ दावत देना, ये तो सहाबे इकराम ने किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, बल्लिगानी वलो आया। अब जिस तरीके पर के उस तरीके पर हमको करना चाहिए, किताब व सुन्नत की बातें बताएं फलां किया फलां किया। अब कोई आदमी कहता है देखो बेहतरीन डांस करके बताएं, डांस करने से लोग जमा हो जाते हैं, जमा होते क्या बोलेंगे, वाह क्या मुसलमान है भी, कैसा डांस करते हुए, हमें भी मुसलमान बन जाएंगे, हमको भी डांस आएगा। कहा देखो ऐसा भी दावत करना चाहिए, अरे बिदअत है, हराम है, डांस भी हराम, तुम्हारा तरीका भी हराम। वैसे मुझसे एक आदमी से मुलाकात हुई, वो मुसलमान थे, मुसलमान हो गए थे, मेल विशारम और रानी पेट वगैरह के अंदर टेनरियाँ बहुत थे, हमेशा पावर प्रॉब्लम, टेनरी कितना करंट लगता, बहुत करंट लगता, बहरहाल हमेशा जितने इंजीनियर आते वहाँ सब फेल हो जाते, इंजिन परेशान होकर दूसरे एरिया के ट्रांसफ़र ले लेते। अब ये आया तो पता नहीं इसने क्या तरीका ईजाद किया कि वो पावर जो है जाना आना तो ख़त्म हो गया। वो मुझे समझाया ये आप वो तो डाउन, वो डाउन होते आप ऐसा, मैंने क्या फलां किया ऐसा, अब मुझे समझ में तो आया नहीं वो, मैंने कहा ठीक। से बात करते करते उसने कहा, मैंने पूछा भाई इस्लाम में तुम कैसे आए, कुछ तो होगा, तुम तो इतने बड़े इंजीनियर हो इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक के। कहा असल में ऐसा है कि मुझे मूसीकी का शौक़ था, आजकल तो म्यूज़िक हिंदू उंडू के अंदर तो मालूम होता है कि साहब ये पूरा महीना उसी का है, ये क्या एकादशी के क्या कहते हैं उसका, ऐसा पूरा म्यूजिक है, डांस और म्यूजिक ही आज पूरे मद्रास में। कहा मुझे म्यूजिक का बहुत शौक़ था, मैं दिल्ली में था तो एक बहुत बेहतरीन म्यूजिशियन थे, मैं उनके मजलिस में जाता था, उनकी म्यूजिक सुन सुन कर मुझे इस्लाम से मोहब्बत हो गई, इसलिए वो मुसलमान थे और मैं मुसलमान हो गया उनके म्यूजिक से। अब देखिए ऐसे भी होता है, तो लिहाजा कोई आदमी है कि साहब डांस करके बताएंगे, गाकर बताएंगे, कव्वाली कव्वाली के जरिए बुलाएंगे, ये सब बिदअत हो गए। दावत देना यकीनन बहुत बड़ा सवाब का काम है, लेकिन इन तरीक़ों से जिन तरीक़ों से साहब इकराम ने दावत नहीं दी वो कैसे। बहरहाल वो इंजीनियर साहब थे, उनके घर वाले उनको बहुत परेशान करते थे, एक ही बेटी उसे बीवी और साहब इनके इस्लाम लाने की वजह से बहुत उसको सताए थे, मारते क्या क्या करते, लेकिन वो बंदा साहब नमाज वमाज सब करना शुरू कर दिया था और मिलने वाले कभी कभी मेरे पास आता था उमराबाद। और साहब एक मरतबे तो ऐसा था कि मैं ई रोड या सेलम बस स्टेशन में था, खड़ा था बस के इंतज़ार में, ये आया मुझे सलाम अलैकुम कहा, तो मैंने कहा अरे तुम यहाँ कैसे भाई, उसकी बीवी भी बेटी भी दोनों थे साथ थे। कहा कि साहब तुम्हारी शक्ल ऐसी है जी। कहा कि क्या करूँ, बुलाए ससुराल के घर वाले ऐसा फैमिली के साथ, ज़रा दिन घर में आकर रहो हमारे, गया मैं तो बहुत मारे मार के उसका धज्जाम को बुला के मैं सर मुंडा दिए और टोपी वगैरह सब छीन लिए, अब वो इस वास्ते मैं वैसा हूँ, अब मेरे वो पनिशमेंट की पीरियड ख़त्म होगी, छोड़ दिए मुझे, मैं भी बच्चे को ले जाके बुला के ले जा रहा हूँ सेलम। मैंने कहा अजीब बात नहीं हो भाई, तुम इतनी तकलीफ़ उठाते हो, अल्लाह ताला बहुत सवाब देगा, सब समझा उसे। अब रास्ते में उसने सिगरेट पीना चाह बस में, उन दिनों में स्मोकिंग वो नहीं था, मना नहीं था बस में। मैंने कहा भाई तुम मुसलमान हो गए सिगरेट नहीं छोड़े, ये तो इतनी बुरी बात है, ये तो इस्लाम के अंदर हराम है समझो, ऐसा है हराम है, फौर उठा कर पूरे पैकेट फेंक दिया भाई बस के बाहर। और सब जो बोले बहुत, उसकी माँ भी बेटी परेशान, फिर कौन मौलवी मिल गया, ऐसा क्या होता ऐसा। तो एक देखिए म्यूजिक देख कर एक आदमी मुसलमान हो गया, तो वो कह रहा था मैं तो बिदअत ऐसे, यानी किस कोई भी दीन का काम इस तरीके से करना जिस तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, काम है लेकिन तरीका गलत हो गया, या कोई नई ईजाद करके कि साहब कोई नई ईजाद कर लिया, जैसे मौलूद को मैंने बताया, ग्यारहवीं को मैंने बताया, फलां फलां ये सब चीज़ें हैं ऐसे, इसको बिदअत कहते हैं। और यहाँ फरमाते हैं व तरकुल बिदाई व कुल्लु बिदअतिन फ़हिया ज़लालाह, बिदअतों को छोड़ देना
और हर बिदत गुमराही है। अब यहाँ उन्होंने कहा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने कुल्लु बिदा, हदीस में भी आया कुल्लु बिदातिन जलाला, हर बिदत गुमराही है, ये तो बिल्कुल उसूल है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर कहा इन्ना कुल्ल शैइन खलकनाहु बिकदर, हमने हर चीज को उसके लिए जो मुनासिब शेप, जो कुछ मुनासिब आबो हवा थी वैसा पैदा किया, हर चीज को ऐसा है। अलबत्ता ये कायद कुरान मजीद में से तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिइज़्नि रब्बिहा, वो जो हवा समुद और आद के कौम के ऊपर आई हर चीज को उखाड़ के फेंक दी, हालांकि उनके घर नहीं थे, घर वैसे ही थे, हर चीज बोला। अगर मालूम हो जाए तारीख से फलां चीज नहीं, बाकी सब चीजें बर्बाद हो गए तो मान लेना। अब कोई बताए कि अल्लाह के रसूल ने किसी चीज को इससे एग्जम्पशन दिया हो कुल्लु बिदात, हर बिदात से, तो मान लेंगे। है ही नहीं कोई उस तरह की, कुल हर बिदात जो भी आप नया तरीका ईजाद करेंगे वो सब गुमराही है। हम देखते हैं कि बाज़ उलमा इकराम बिदतों को तकसीम करते, बोलते बाज़ बिदत वाजिब करना ज़रूरी है, बाज़ बिदत मुस्तहब, बाज़ बिदत मकरूह, बाज़ बिदत हराम, बाज़ बिदत जायज़, पांच बिदत लाते, सब तीन तो जायज़ वाजिब और ज़रूरी और एक मकरूह एक हराम। अरे ये कहाँ से भाई, कहाँ के साहब, वैसे ही ना तरीका, क्या मिसाल दो भाई। देखो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुरान में ज़ेर ज़बर था, क्या ज़ेर ज़बर लगाई नहीं बाद में बिदत, ये बिदत वाजिब। अल्लाह के बंदे जो प्रोनाउंसिएशन थे वो कैसा प्रोनाउंस करना उसको बताए, ये कैसे बिदत हो जाएगा। कुल्ला पढ़ना, कुल्ली पढ़ना, कुल्लू पढ़ना, इसको बताए। इसलिए कि आजम के लोग नान अरब इस्लाम में दाखिल हुए तो उनके लिए इसकी ज़रूरत थी, और जो चीज़ ज़रूरी है किसी ज़रूरत के लिए, ज़रूरी काम के लिए, जैसे कुरान का पढ़ना ज़रूरी है नमाज में, उसके लिए कोई ज़रूरी है तो वो चीज़ भी ज़रूरी है। एला प्रगना भी ज़रूरी हो गया, कुरान में नमाज में कुरान का पढ़ना ज़रूरी है, उस पढ़ने के लिए तरीके को ईजाद करना भी ज़रूरी हो जाता, बिदत कैसे भाई। वो कहा जैसे मदरसे बनाना ये सब बिदत, लेकिन जायज़ बिदत कैसे भाई। अल्लाह के रसूल के ज़माने कहाँ था मदरसे, अरबी मदरसे, मौलवी साहबों को जमा करना, उनको तनख्वाह देना, उनको बच्चों को पढ़ाना। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सुफा था ना जी, था वैसा क्या मदरसा है ना। अरे अब इस तरह बिदत को तकसीम करते, ये बिदत है वो ज़रूरी है, वो बिदत है वो जायज़ है, वो बिदत है वो हराम है, वो बिदत है वो मकरूह है। शाफी मजहब के बहुत मशहूर और मारूफ आलिम जिनको इमाम अबू ज़करिया शरफुद्दीन नववी कहते हैं, नववी बहुत मशहूर, बड़ी किताबों के मुसनिफ, वो भी बिदत की पांच किस्में लिखे हैं। बड़े बड़े लोग गुमराह हो गए, इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह वो भी बिदत की पांच किस्में लिखते हैं। यहाँ कहते हैं इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह वतरकुल बिदा वकुल्लु बिदातिन फ़हिय ज़लाला, बिदतों को छोड़ देना और हर बिदत गुमराही है। तो लिहाजा तबलीगी जमात वाले दूसरे हनफी लोग आपको फंसाते, अच्छा हर बिदत बोले नहीं गुमराही है, कुरान मेहराब लगाना क्या बोलते हैं, उसे मदरसा बनाना उसे क्या बोलते हैं। अल्लाह के रसूल के ज़माने में कुरान ऐसा ही एक जगह लिख कर था कि ये सब करें ना, ये जायज़ क्या, ये सब बिदत नहीं क्या। तो मालूम यह हुआ कि हर बिदत नहीं है, क्यों। अब तबलीगी जमात का जो तरीक़ा है वो पूरा बिदत है। क्या करते हैं, तबलीग के जाना, भाई आप अपनी बस्ती में तबलीग कीजिए ना, बेंगलुरु वाले मद्रास को आते, मद्रास वाले बेंगलुरु को जाते, किसका फ़ायदा, ममता बनर्जी का फ़ायदा, टिकट खूब बिकते रेल के, क्या फ़ायदा होता। बोलने वाले मौली साहब एक रहते, उनके साथ आने वाले 10 रहते, मद्रास की मस्जिद में आकर कैंप करते, खाते पीते उड़ते, मोजिन का फ़ायदा फलां का फ़ायदा होगा। मद्रास वाले बेंगलुरु को जाते,
भाई मद्रास वाले मद्रास में तबलीग करो, बेंगलुरु वाले बेंगलुरु में तबलीग करो, अल्लाह ताला क्या फरमाया हर नबी को उसकी बस्ती में भेजे, तुम्हारी बस्ती में तुम तबलीग करो भाई, तुम्हारे बच्चे पूरे मुसलमानों के क्या, अब पूरे लोगों निकलो जाकर जान लो गोलमा नहीं हुआ तबलीग करो। दूसरी बात, जुमे के दिन रात में मस्जिदों में जमा होकर इबादत करते, और अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जुमे के रात को इबादत के लिए और जुमे के दिन को रोजे के लिए खास ना करो। अब ये लोग जुमे रात को पूरे मस्जिदों में भर जाते, सब बिस्तर भी खाना लेकर आ जाना, रात भर इबादत गश्त में इबादत जिक्र अजकार में मशगूल रहते, ये बिदत सुन्नत के खिलाफ। उसी तरह एक आदमी बैठकर मस्जिद में दुआ करते रहना, बाकी काफिले को भेजना, ये बिदत है। सब जो आदमी बैठकर दुआ करता है वो भी जाए मसलन। उसी तरह जाने से पहले तबलीग को मस्जिद के सामने खड़े होकर दुआ कराते हैं इज्तिमाई, और सब दुआ करके उसका इमाम साहब रुख्सत करते हैं, बिदत है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिहाद के लिए जिनको भेजे उनको ताकीद और वसीयत करके भेजते थे कि बूढ़ों को मत मारो और सब औरतों को मत कत्ल करो, बच्चों को कत्ल मत करो, दरख्तों को मत काटो, ये सब वसीयत करके। तुम्हारा ये तरीका क्या है भाई, कैसे करते हो? और ये भी देखते हैं कि जाहिल भी उसमें तबलीग करते हैं, पढ़ने कुछ भी नहीं आता, कुछ ना कुछ पढ़ते रहते हैं उल्टा सीधा, पूरा तरीका उनका बिदअत का तबलीग जमात का। अब उनसे बोले तो उनको बड़ा गुस्सा आता, बोलते ये बिदअत जरूरी है जी, वाजिब है दीन पहुंचाने के लिए। कहाँ दीन पहुंचाते जी, दीन तो पहुंचाते नहीं, हराम जो काम करता उसको तो कभी बोले भी नहीं तुम हराम काम मत करो, ये तुम्हारी बहुत बड़ी गुमराही है। तो इसलिए अपने तरीके को दुरुस्त रखने के लिए बताने के लिए आपसे लड़कर झगड़ कर बोलते हैं कि सब देखो बड़े बड़े उलमा ने बिदअत की 5 किस्में लिखी हैं, बिदअत वाजिबा, बिदअत जायज़ा, बिदअत मुस्तहबा, बिदअत मकरूहा, बिदअत मुहर्रमा, 5 लिखे ना बिदअत, हम इसको नहीं मानते। लफ्ज आया हदीस में कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, हर बिदअत गुमराही है, लिहाजा हम उनको गुमराही समझते हैं, लेकिन कुरान में एराब लाना गाने को हम गुमराही नहीं कहते हैं, अरबी मदरसे बनाने को हम गुमराही नहीं करते हैं, कहते हैं ये सब ज़रूरत है, ज़रूरत ईजाद की माँ होती है, इसको बिदत नहीं कहते हैं। इबादत के तरीक़े में फ़र्क करने को बिदत कहते हैं, ये इबादत नहीं ये ज़रूरत है, करना चाहिए ज़रूरत में भी इबादत में भी। अगर उस तरह का सुफ़ा चबूतरा बना के यहाँ लोगों को बुलाएं आओ पढ़ो तो अब वैसा नहीं रहा, तलबा आएंगे उनके खाने के लिए पीने के लिए रहने के लिए लाइट के लिए सब इंतज़ाम करना पड़ेगा ना, ये सब ज़रूरतें हैं साहेब, इबादत नहीं है। इबादत में कोई तरीक़ा ईजाद करना, इबादत में कमी बेशी करने को हमने बिदअत कहा, ज़रूरत पूरी करने को जायज़ तरीक़े से वो बिदअत नहीं है, वो तो ज़रूरत है और ज़रूरी है। लिहाजा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने 2 बातें पहले बताई। पहला तो ये है कि साहब शरीयत की बुनियाद अरसल हमारे पास ये है कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहब तरके किराम के तरीक़े को अपनाना, और जो कुछ उनका तरीक़ा था उसको अपनाना, और जो उन्होंने हमको पहुंचाया उसको लेना, उस पर अमल करना। और दूसरी बुनियादी बात उन्होंने बताई, बिदअतों को छोड़ देना, कोई भी चीज़ दीन के अंदर आए तो उसको नहीं लेना। हमारा दीन मुकम्मल हो गया, मुकम्मल होने के बाद किसी चीज़ को दाखिल करना ज़बरदस्ती है। बोतल में पानी भर गया, आप अगर मज़ीद पानी डालेंगे तो असली पानी निकलेगा, नकली पानी जाएगा जो बाद में डालेंगे। इसी के लिए लोगों ने कहा कि अगर सुन्नत की जगह बिदत आए तो सुन्नत ख़त्म हो जाती है, बिदत रह जाती है। तो बिदत की कोई किस्म नहीं है, सारी बिदतें गुमराही हैं। ये 2 बातें इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने बताई, बाकी बातें इंशाल्लाह आइंदा पढ़ने की कोशिश करेंगे। इस तरह तफसील के साथ थोड़ी बातें मालूम होंगी, अगरचे कि ये अरबी रिसाला है जो हमारे पास है, लेकिन फिर भी इस तफसील से कुछ ना कुछ आपको बात समझ में आएगी कि साहब दीन की बुनियाद, दीन को समझने की बुनियादी चीज़ क्या है,
दीन को समझने के लिए बहुत अहम चीज़ें क्या हैं वो इंशाल्लाह धीरे धीरे आपको एक एक करके मालूम हो जाएंगी। तो दीन को समझने के लिए सबसे पहला सहाबा का तरीक़ा देखना चाहिए, और दूसरी बात यह कि बिदअतों से दूर रहना चाहिए। जब चलकर दीन हासिल होता है, सही दीन मालूम होता है। अल्लाह तौफीक दे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।